सचिन ने सब्जी तो ली रहा चलो जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल पक्के तो दे दे एक 700 ग्राम को है। ठीक है दे दे पन्ने में आज तेली को नहीं हाथ में ले जा। हाथ में ले जाओ बहुत तेज हो रहा है। अरे भाई क्या क्या भी कोई कीड़ा पड़ गया था ना पपीता अरे यार लोगा में तो फोन नहीं करते हैं, कीड़ा नहीं गिरे इनमें। वीडियो में बहुत है क्या कीड़ा निकला मोटरसाइकिल निकला चेन सोना चेन निकला है बहुत वीडियो है क्या फोन को निकला फोन क्या निकला फोन से तो खुद ही को नहीं ये आज बंद तेरे बोल देख जानवर आ गए एक आप तो जा रहे हो आज बंद तेरी खोली मत तेरी